بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد سامعین کرام آج ہم انشاء اللہ شیخ ارشاد الحق اثری جو اس وقت بر صغیر کے مایاناز محقق اور حدیث کے میدان میں امام الاثر ہیں ان کی ایک کتاب ہے یہ جو تفرقہ امت محمدیہ میں ہوا ہے اس کی وجوہات کیا ہیں اور اس تفرقے میں جو اختلاف کی نوعیت ہے اور اس میں ہمارا منہج کیا ہونا چاہیے وہ انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے یہ پوری کتاب حرفاً حرفاً پڑھ کر سمجھانے کی کوشش کریں گے۔ ایک بات جو میں اضافی طور پر یہاں پر کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ میں آپ تمام لوگوں کو انمیوٹ رکھتا ہوں کیونکہ کافی علمی موضوع ہے، جبھی بھی سوال آئے تو فوراً روک لیں اور آپ اس میں انگیجڈ ہوں تاکہ مجھے بھی سمجھ میں آئے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ تو میں نے تمام اسٹوڈینٹس کو انمیوٹ کر رکھا ہے۔ ہاں یہ بات ضرور یاد رکھیں کہ آپ کی طرف سے کوئی بیک گراؤنڈ میں کوئی ڈسٹربنس نہ آئے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے ہم اس کتاب کو شروع کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والسلام علی سید الانبیاء المرسلین وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر واتقوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين وقال قل هو القادر لا يبعث على اي يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيئا ويذيق بعضكم بعضا بعث بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون سورة الكهف وردة في سورة الأنعام وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين للشهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون پھر اس کے بعد ایک حدیث نقل کی وعن عبداللہ ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لآتی علی امتی کما آتا علی بنی اسرائیل خذ النعل بالنعل حتی ان کان من آت اسی کی طرف سے بیک گراؤنڈ نوائز آ رہی ہے جی۔ پھر کیا کہا وَإِن بَنِ اِزْرَائِلَ تَفَرَّقَتْ عَلَىٰ سِنْتَيْنِ وَسَبْعِينَ مِلَّةً وَتَفْتَرَقُ أُمَّتِي عَلَىٰ ثَلَاثِينَ وَسَبْعِينَ مِلَّةً كُلُّهُمْ فِي النَّارِ إِلَّا مِلَّةً وَاحِدَةً قَالُوا مَنْ هِيَ يَا رَسُولَ اللَّهِ قَالَ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَأَصْحَابِي رَوَاهُ الترمذي وَحَسَنَهُ فِي الْبَابِ عَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ وَأَنَسَ بْنِ مَالِكٍ وَأُشْرِ مَالِكٍ وَمَعَاوِيَةَ بْنِ أَبِي سُفْيَانَ وَأَبِي مَامَةَ ابي الدرداء وواصلا وامر ابن عوف وسعد بن وقاص وابن امر وابن عمر وابن مسعود والحديث بمجموع الطرق الصحيح۔ یعنی اب دیکھیں اس کے اندر پہلی تو آیت جو شیخ نے نقل کی ہے وہ سورہ انفال کی ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اختلاف کے معاملے میں یعنی اختلاف جھگڑا
मत करो, क्यों? अगर करोगे तो हवा निकल जाएगी। सबर करो, अल्लाह रब्बुल इज्जत सबर करने वालों के साथ है। फिर सूरह अनाम की आयत है अदाब के मुतालिक, और फिर सूरह मायदा में है कि इख्तलाफ अगर हो भी जाए तो अदल का दामन थाम लो। तो इन तीन आयतों में बुनियादी तौर पर बताना मकसद ये है कि अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करनी चाहिए, और अगर आप इताअत नहीं करेंगे तो आप अजाब में मुबतला हो सकते हैं। और तीसरी बात यह है कि अगर इख्तलाफ हो भी जाए तो इंसान को अदल का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, यानी इंसाफ से काम लेना चाहिए। फिर एक हदीस शेख ने पेश की और मारूफ हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस उम्मत में कितने फिरके होंगे? 73 फिरके, 73, और उसमें से तमाम जहन्नुम में जाएंगे सिवाय एक के, और वो कौन होगा? जो माना अली व अस्हाबी। ठीक है, अब देखें यहां से शेख के अल्फाज पर गौर करें। शेख कहते हैं, हजरात मैंने मौजू की मुनासिबत से चंद आयत मुबारक और एक हदीस पाक पेश की, इख्तलाफ व निजाह के नतीजे से खबरदार किया गया है। तीसरी आयत में यानी पेश की पहली दो आयत में बाहम इत्तेफाक व इत्तेहाद का हुक्म है कि इन मुसलमानों को चाहिए वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअ वला तफर्रुकू, कि वो क्या करें, इत्तेहाद और इत्तेफाक से काम ले, ना के तफरखा करे, और आपस के इख्तलाफ से इज्तनाब की ताकीद, यानी इख्तलाफ ना करे। क्यों? इख्तलाफ से क्या होता है, मसाइल खराब हो जाते हैं। तीसरी आयत में आसमानी और जमीनी आजाब के साथ साथ एक तीसरी नौइयत का आजाब से खबरदार किया गया, और वो है आपस का जंगो जिदाल, एक दूसरे के साथ दस्त वगैरह बया होना और बाहमी खून रेजी में मुबतला होना। चौथी आयत करीमा में एक दूसरे के साथ मुखालिफत की सूरत में राह एतदाल पर रहने का हुक्म है कि किसी की शदीद से शदीद मुखालिफत व अदावत भी अदल व इंसाफ के दामन को छोड़ने का सबब नहीं होनी चाहिए। देखिए साथियों, तो इस पहले यूं समझे आप पैराग्राफ से या पहले इस इख्तबास से ये बात समझ में आई कि शेख ये बताना चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हुक्म दिया कि हम इत्तेहाद से काम लें, और फिर ये भी कहा कि आजाब के मुख्तलिफ शक्लें होती हैं। यहाँ पर मैं शेख उसैमीन रहमतुल्लाह अली की बात आपके सामने रखना चाहूंगा। उमूमन लोग ये समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो अजाब होता है वो यही है कि माल में कमी हो, या अहलो आयाल के अंदर किसी किस्म की बीमारी आ जाए, या किसी किस्म का माली नुकसान या जिस्मानी नुकसान हो जाए। उसे हम क्या समझते हैं, हम ये समझते हैं कि ये क्या है, अजाब है। हालांकि दिल का मर जाना, अजाब दो किस्म के होते हैं, जिस्मानी अजाब भी होता है और रूहानी अजाब भी होता है। अल्लाह के जिक्र में लज्जत हासिल ना होना, इंसान जो है इल्म की मजालिस से दूर हो जाना, इंसान जो है इबादत से दूर हो जाना, ये भी बहुत बड़ा अजाब है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत देता है। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। तो शेख इरशादुल असरी हफिजहुल्लाह यहाँ पर ये इशारा कर रहे हैं, या फिर इस आयत से ये इस्तदलाल कर रहे हैं कि अजाब की एक शक्ल ये भी है कि आपस के अंदर जंग व जिदाल होना, या आपस के अंदर इख्तलाफ होना, ये भी एक बहुत बड़ा क्या है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से अजाब है। ये दूसरी बात। तीसरी बात क्या है कि अगर इख्तलाफ हो भी जाए, और इख्तलाफ होगा, तो क्या उस सूरत में क्या करना है कि अदल से काम लेना है, हद से तजावुज नहीं करना है। ठीक है, ये तीन बातें वाजे हैं। चले फिर कहते हैं, जो हदीस पाक मैंने जिक्र की है इसमें उम्मत की सिया बख्ती का तस्किरा है कि बनी इसराइल की तरह ये उम्मत भी इफ्तराक व इंतशार का शिकार हो जाएगी और उन्हीं के नक्श कदम पर चल निकलेगी। हत्ता कि अगर इनमें से किसी ने एलानी अपनी माँ से मुंह काला किया होगा तो मेरी उम्मत में भी ऐसा करने वाला होगा। अब ये जो लफ्ज है इसको शेख अल्बानी ने ज़ईफ़ करार दिए हैं। बहरहाल उस पर हम आगे बढ़ेंगे। बनी इसराइल 72 फिरकों में बट गए तो मेरी उम्मत एक कदम आगे 73 फिरकों में तकसीम होकर रहेगी, और एक के सिवा सबके सब जहन्नुम में जाएंगे। आपसे दरियाफ्त किया गया वो एक ग्रोह कौन सा होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस रास्ते पर चलेगा जो मेरा और सहाबा का है। ठीक है, यहां तक तो बात वाजे है। अच्छा, अब इससे क्या बात पता चली साथियों, कि एक तो ये बनी इसराइल के पीछे चलेंगे, और दूसरी बात ये पता चली कि पीछे चलने का नतीजा ये निकलेगा कि 73 फिरकों में बटेगी और उसमें से सिर्फ एक जन्नत पे जाएगा। अच्छा, अब इस तफरीक से मुराद वो फिरका बंदी है जो सलफ से हटकर नए एतकादात और बिदआत पर मबनी हो, और यही बुनियादी हिजबियत व असबियत में बतला कर दे, और उन्हीं बुनियादों पर एक दूसरे की तजलील व तकफीर की जाए, और बहमी अदावत व मुखालिफत और मुखासिमत पैदा कर दी जाए। अच्छा, ये जो तफरीक हो रही है 73 फिरकों की, ये तफरीक
किस बुनियाद पर है? ये तफरीक मसाइल फिकिया या फरूई मसाइल की बुनियाद पर नहीं, ये वो तफरीक है जो एतिकादात यानी अकीदे में इख्तलाफ, बिदात यानी दीन के अंदर मुहदसा जो नई नई चीजें आएगी उसकी वजह से ये तफरीक होगी। ठीक है, ये बात गौर से सुने। फिर ये रिवायत मुख्तलिफ सहाबा कराम से मरवी है, मजमूई तौर पर ये सही या हसन है, यानी या तो ये सही है या तो ये हसन है। अल्लामा इब्ने हजम ने अल-फिसल में और अल्लामा फिरोजाबादी ने साहिब अल-कामूस ने सिफर सआदा में इसकी सहत व सबूत के जो इनकार किया है वो खतान सही नहीं। अच्छा, यहाँ पर एक सवाल है साथियों, मैं आप लोगों को अनम्यूट रखता हूँ ताकि आप लोग बात सवाल कर सकें। ये क्यों इन्होंने मौजू करार दिया है? अगर आप शेख उमर बिन सुलेमान अल अशहर की किताब पढ़ेंगे तो उसके अंदर जो शेख अल्बानी के शागिर्द उन्होंने बयान किया, इन्होंने इसलिए इसको मौजू करार दिया था, ये दोनों उलमा ने, बल्कि इनके अलावा भी बाज ने, उन्होंने ये कहा कि अगर ऐसा किया जाएगा यानी इस हदीस को सही साबित किया जाएगा तो कई सारे नौ मुस्लिम इस्लाम नहीं लाएंगे बल्कि ये दीन से लोगों को दूर कर देगा। बहरहाल मुख्तलिफ उन्होंने दलाइल दिए, लेकिन उनकी बात दुरुस्त नहीं है। राजे बात यही है कि ये हदीस क्या है, ये हदीस सही है। कुरान मजीद में इसको वैत तबी गैर सबील मुमिनीन से ताबीर किया, यानी सूरह निसा की आयत की तरफ है, वम युशाक रसूल मिन बाद मा तबीना लिलहुदा वैत तबी गैर सबील मुमिनीन नुवल्लिही मा तवल्ला वनुस्लिही जहन्नम वसाअत मसीरा, ये आयत की तरफ इशारा किया कि जो सबील मुमिनीन यानी सहाबा के रास्ते से हट जाएंगे वो कहाँ होंगे, जहन्नम में होंगे। और इसी को इमाम इब्ने हंबल रहमा ने फरमाया कि उसूल सुन्नत यानी सुन्नत के उसूल में से है कि तमस्सुक यानी लाजिम पकड़ना है किसको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को, जैसा कि शेखुल इस्लाम ने तैमिया ने मजमुअल फतावा की जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 155 पर इसको नकल किया। अब इस पहली बहस से ये बात पता चली कि ये हदीस सही है और ये हदीस क्या है, काबिल एतमाद है। अच्छा, अब देखें आगे बढ़ते हैं। तफरखे का हुक्म, अल्लाह सुबहाना व तआला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तेफाक व इत्तेहाद कायम रखने और वह इंतशार से बचने का जो हुक्म दिया, जो उसूल व जाब्ता मुकर्रर फरमाया था, निहायत अफसोस का मकाम है कि उम्मत इस पर कायम ना रह सकी और बहुत जल्द अल्लाह ताला के अजाब अजाब इंतशार में मुबतला हो गई, और वो इंतशार व इफ्तराक की सूरत में राह एतदाल पर रहने का जो हुक्म था अक्सर व बेशतर इसका दामन भी पाक चाक हो गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि उम्मत बहुत से ग्रोहों और फिरकों में बटकर रह गई। ठीक है, यानी क्या बताया कि जो हुक्म था इत्तेहाद से रहने का वो हुक्म को तो तोड़ ही दिया, वो तो उसके तो पार पार कर दिया, लेकिन उसके अलावा कि हाँ भाई चलो इख्तलाफ हो जाए तो कम से कम राह एतदाल कायम रखो, वो भी नहीं हुआ, राह एतदाल से हटकर हुदूद से तजावुज कर दिया। फिर इन फिरकों के बारे में एक फैसला तो नतीजतन और माइल के एतबार से है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला मिल्लतन वाहिदा, एक ग्रोह के अलावा ये सब जहन्नम के मुस्तहिक है, जिसका जितना जुर्म होगा वो इतना ही जहन्नम की सजा पाएगा, अगर किसी के अफकार व आमाल कुफ्र को पहुंच जाएंगे तो वो बहरनो जहन्नमी होगा, और जो कम दर्जा व मरतबा में कसूर वार होंगे अल्लाह ताला के फजल व करम के फैजान इन पर हो तो वरना वो भी जहन्नम के मुस्तहिक होंगे। दूसरा फैसला वो है जो आज की मजलिस का मौजू है कि इनके बारे में यहाँ दुनिया में हमारा मौकफ क्या है, हमारे असलाफ अहले सुन्नत व अहले हदीस का इनसे इनके मुताबिक हुक्म क्या है। यहाँ पर बात समझे तो एक कह रहे हैं कि हाँ अगर किसी का इख्तलाफ या फिर कोई इस तरीके से अख्तलाफ करता है या फिर कोई ग्रोह के एतकादात या उनके आमाल इस कदर खबाहत के शिकार हो जाते हैं या इस कदर उनके अंदर बिगाड़ आ जाता है कि वो कुफ्र की दहलीज पर पहुंच जाते हैं, तो जाहिर सी बात है वो जहन्नम में जाएंगे। लेकिन अगर किसी के अंदर उनके आमाल के अंदर इतना बिगाड़ नहीं, हाँ वो गुमराही पर है, उनके अंदर जो है सुन्नत की मुखालिफत है, या बा अल्फाज दीगर आसान अंदाज में समझे उनके आमाल अगर कुफ्र तक नहीं पहुंचते, मासियत है गुनाह है लेकिन कुफ्र और शिर्क की दहलीज पर नहीं पहुंचते, तो उतने दिन तक वो जहन्नुम में अपनी सजा काटेंगे और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमत से उनको माफ कर कर वापस ला देगा। ये तो बात है उन 72 फिरकों के मुताबिक, ये बात समझे आप। अच्छा, लेकिन सवाल यहां पर ये है, ये तो आखिरत के मुताबिक है कि आखिरत के अंदर इनके साथ ये मामला होगा, लेकिन सवाल यहां पर ये है कि दुनिया के अंदर ये जो फिरके हैं उनके मुताबिक हमारा क्या रवैया होना चाहिए? तवज्जो है आप लोगों की?
इख्तलाफ का एक पहलू। देखें, यहां से गौर से सुने। इस पर गौर और फिक्र और गुफ्तगू करने से पहले ये देखना है कि उम्मत में बाहमी इख्तलाफ का एक पहलू फिकही व फुरूई और इस्तिंबात व इस्तखराज मसाइल का है, और ये इख्तलाफ सहाबा इकराम, ताबईन इज़ाम और अइमा इकराम से चला आ रहा है, मगर इसके बावजूद इन सलफ में कोई तफरीक व इंतशार ना था। चुनाचे सहाबा इकराम व ताबईन में मस जिक्र से वजू टूटना या ना टूटने का इख्तलाफ था। यानी मस जिक्र मतलब कि शर्मगाह के छूने से वजू टूटता है या नहीं, आग से पकी हुई चीज खाने से वजू टूटने या ना टूटने का इख्तलाफ था, और इसमें भी इख्तलाफ था कि खून के निकलने से वजू टूट जाता है या नहीं, लेकिन इसके बावजूद एक दूसरे का एहतराम करते और एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ते थे। अच्छा, यहां पर एक बात शेख ने क्या बताई कि इख्तलाफ की दो नौयतें हैं। दूसरी नौयत पे तो हम बाद में आएंगे, लेकिन पहली नौयत ये है कि एक तो वो इख्तलाफ है जो फुरूही मसाइल में, फिकही मसाइल में होता है, और उसकी मिसालें शेख ने दी। और शेख ने क्या कहा कि ये इख्तलाफ आज से नहीं है, सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह ताला मजमईन से फुरूही मसाइल में इख्तलाफात थे, चल रहे हैं और चलते रहेंगे। ठीक है, अब मिसालें दे रहे हैं शेख, अगर आप पढ़ना चाहें तो और भी बहुत सारे मिसालें, लेकिन हम इन्हीं मिसालों पर थोड़ी सी बात को, थोड़ी से हम इसी मिसालों को जो शेख ने बयान की उसी को हम रखेंगे, फिर अगर कोई और भी मिसालें याद आ गई तो हम जिन्नत उसको भी आपके सामने रखेंगे। हजरत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला ने हज के दौरान इन 4 रकातें पढ़ाई तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद वगैरह दीगर सहाबा ने इनसे इस बारे में इख्तलाफ तो किया, मगर इनके पीछे खुद 4 रकातें पढ़ी, बल्कि अव्वल अमल की मुखालिफत में जो हजरत उस्मान ने 4 रकातें पढ़ाई तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने इस पर अफसोस का इजहार करते हुए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा, सही मुस्लिम। इनसे कहा गया कि आप सैयदना उस्मान इब्ने अफ्फान रजी अल्लाह तआला पर एतराजात तो करते हैं, मगर क्या वजह है कि इनके साथ 4 रकातें भी पढ़ते हैं? तो उन्होंने फरमाया, खिलाफ इख्तलाफ करने में शर है अबू दाऊद, और इमाम बयहकी ने इन अल्फाज में नकल किए कि इख्तलाफ बुरी चीज है और इख्तलाफ को मैं बुरा जानता हूँ। देखें, आप वहां पर 2 रकातें पढ़नी चाहिए थी, सैयदना उस्मान इब्ने अफ्फान का इज्तिहाद था, आपने 4 रकातें पढ़ी, और हमारा ये अकीदा है कि मुज्तहिद के एक, अगर उसका इज्तिहाद गलत भी हो तो उसको एक अजर मिलता है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने उनसे इख्तलाफ किया, और इख्तलाफ इतना किया कि आप अफसोस में आपने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उसके बावजूद सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने उनकी इख्तदा में नमाज भी पढ़ी और 4 रकात पढ़ी। आप बात समझ रहे हैं? तो फिर क्या कहा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा, इसका मतलब क्या है साथी, इख्तलाफ था लेकिन उसके बावजूद इख्तलाफ इस नौयत का नहीं था कि बिल्कुल अब उसके ऊपर जो है जंग की जाए, या फिर उसके ऊपर यूं समझे आप कुफ्र और शिर्क के फतवे लगा दिए जाए। इख्तलाफ किया अदब के दायरे में रहकर, लेकिन ये समझा कि इस इख्तलाफ से बढ़कर ये इख्तलाफ है कि अगर हम इनके पीछे नमाज ना पढ़े तो उससे भी ज्यादा इख्तलाफ हो सकता है कि नहीं? तो क्या कहा कि मैं इस इख्तलाफ को बुरा जानता हूं। अब आप देखें, यही, अब ये देखें, ये मिसालें, मैं यहां पर शेख ने एक मिसाल बयान की है, आप इमाम शौकानी रहमतुल्लाहि अलैहि की अल कौलुल मुफीद फी हुक्म तक़लीद उठा कर देखें, उसमें आपको बे इंतहा ऐसे मसाइल मिलेंगे जहां पर सैयदना उमर इब्ने खत्ताब और अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला का इख्तलाफ था, यानी इल्मी मसाइल में उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा और दीगर सहाबा के इख्तलाफात थे। आप इमाम ज़मख़शरी रहमहुल्लाह के किताब पढ़ कर देखें तो आपने बहुत सारी मसाइल वहां पर बयान किए। ये इमाम ज़मख़शरी की किताब उलमा के लिए है, आम के लिए नहीं, लेकिन बात समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ। खुद अब्दुल्ला इब्न मसूद का और उबे बिन काब का नमाज के मसले में लेकर एक इख्तलाफ था। जाहिर सी बात है, मिसालें देना यहाँ पर मकसूद नहीं है, मकसूद ये है कि ये फुरूही मसाइल में इख्तलाफा सहाबा के दौर में मौजूद थे, और इसकी मिसालें आप जब भी कुतुब अहादीस या कुतुब तबकात उठाकर देखेंगे तो आपको ऐसे बहुत सारे मिसाल मिलेंगी, लेकिन उसके बावजूद कभी भी आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि इख्तलाफ की वजह से किसी एक सहाबी ने दूसरी सहाबी के पीछे नमाज ना पढ़ी हो या उनसे बराअत का ऐलान किया हो। ये बात आप समझ गए यहां तक? अब फिर देखें, यही सूरत हाल ताबईन इकराम और अइमा मुज्तहिदीन के दौर में भी रही थी। हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी का इक्तबास, बड़ा लंबा इक्तबास, हुज्जतुल्लाह अल-बालिगा से नकल किया, कहते हैं कि सहाबा व ताबईन में बाज नमाज में बिस्मिल्लाह पढ़ते थे, बाज जहरन पढ़ते और बाज आहिस्ता, बाज सुबह की नमाज में खुनूत पढ़ते और बाज नहीं पढ़ते थे, बाज सिंगी लगवाने से नकसीर बहने
और खै से वजू करते और बाद नहीं करते थे, बाद शर्मगा औरत के छूने से बाद शर्मगा और औरत के छूने से वजू करते और बाद नहीं करते थे, बाद आग से पकी हुई चीज के खाने से वजू करते और बाद नहीं करते थे, बाद ऊंट का गोश्त खाने से वजू करते और बाद नहीं करते थे, लेकिन इसके बावजूद वो नमाजी एक दूसरे के पीछे ही पढ़ते थे। इसी तरह इमाम अबू हनीफा रहमहुल्ला और इनके तलामिजा और इमाम शाफी रहमहुल्ला वगैरह मदीना के मालिकी अइम्मा वगैरह के पीछे नमाज पढ़ते थे, हालांकि मालिकी अइम्मा नमाज में बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते थे, ना जहरन ना ही सिरन। खलीफा राशिद नमाज पढ़ाई, हालांकि इसने सींगी लगवाई हुई थी। इमाम अबू यूसुफ रहमहुल्ला ने इसके पीछे नमाज पढ़ी और इसका आयदा यानी उसको दोबारा दोहराया नहीं, अदा नहीं किया। इमाम अहमद ने हम्बल रहा, क्योंकि अहनाफ के पास सींगी लगवाने से वजू टूट जाता है कपिंग करने से, लेकिन दीगर मजाहिब के पास नहीं टूटता। फिर भी इमाम अबू यूसुफ क्योंकि हनफी थे नमाज पढ़ी और नमाज को दोहराया नहीं। इमाम अहमद ने हम्बल रहमहुल्ला नकसीर बहने और सींगी लगवाने से वजू टूट जाने के कायल थे, लेकिन जब इनसे सवाल किया गया कि अगर इमाम के जिस्म से खून निकल आए और वो बगैर दोबारा वजू किए नमाज पढ़ाए तो क्या इसके पीछे नमाज पढ़ी जाए, उन्होंने फरमाया मैं इमाम मालिक और सईद इब्न मुसय्यिब रहमहुल्ला के पीछे नमाज क्यों ना पढूं। अल्लाहु अकबर। उम्मीद के यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। शाहौलुल्लाह दहलवी ने फरमाया कि फुरूई मसाइल में अख्तलाफात थे, लेकिन वो अख्तलाफात की वजह से वो एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ते थे। बात समझ रहे हैं आप मेरी बात? तवज्जो है या फिर आज का दर्स मैं यहाँ पर रोक दूँ? आप लोगों को समझ में आ रहा है कि असल दर्स ये क्यों मैंने रखा है? बारकल्लाह हाफिक। असल इसका मकसद ये है कि हम इन इस नौयत को समझें, ये जरूरी है। ठीक है, चलिए। शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाहि अलैह ने जिक्र किया है कि अहले मदीना का मौकिफ है कि अगर इमाम भूल कर भी वजू जनाबत की हालत में नमाज पढ़ा दें, फिर उसे हकीकत का इल्म हो जाए कि इसका वजू ना था, तो इमाम दोबारा नमाज पढ़े मगर मुख्तदियों को नमाज दोहराने की जरूरत नहीं। यानी ये किसका मौकफ था? अहले मदीना का, के मौकिफ ये था कि इमाम अगर भूल जाए और बेवजू या फिर बगैर तहारत के वो नमाज पढ़ा दे और उसके बाद उसे याद आ जाए कि उसने बेवजू या बगैर तहारत की नमाज पढ़ाई है तो दोबारा नमाज पढ़ाएगा, लेकिन मुक्तदियों को दोहराने की जरूरत नहीं है। खुलफा राशिदीन सैदना उमर उस्मान रिजवानुल्लाह से यही मनकूल है, और इमाम शाफी और इमाम हनफी, लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का क्या कौल है? वो कहते हैं कि मुक्तदी दोबारा नमाज पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ तक आप बात समझ गए? सिर्फ इमाम का पढ़ना काफी नहीं है, अहनाफ कहते हैं कि मुक्तदी भी नमाज पढ़े। अब यहाँ पर देखें, एक दफा खलीफा वक्त ने काजी अबू यूसुफ से कहा कि आप जुमा की नमाज पढ़ाएं, चुनाचे उन्होंने नमाज जुमा पढ़ा दी। किसने? काजी अबू यूसुफ, जुमा हनीफा के शागिर्द हैं। फिर याद आया कि इनका तो वजू ना था, चुनाचे उन्होंने तो नमाज पढ़ाई यानी उसको दोहराया मगर लोगों को नमाज दोहराने का हुक्म ना दिया, और फरमाया बसा औकात हम मुश्किल में मुबतला हो जाते हैं तो अपने मदनी भाइयों के मसलक पर अमल कर लेते हैं। अल्लाहु अकबर, क्या कहा? हालांकि हनफी मजहब क्या है कि मुक्तदियों के भी दोबारा नमाज पढ़नी चाहिए, लेकिन उन्होंने क्या किया? कहा कि क्योंकि अब हम मुश्किल में हैं तो हम क्या करेंगे, हम हमारे जो मदनी भाई है, यानी इशारा किसकी तरफ था? इमाम मालिक रहमहुल्ला के मजहब की तरफ था, तो हम उनकी राय को मान लेंगे। यहां तक बात समझ गए आप? यानी मैं मुक्तदियों से दोबारा पढ़ाने के लिए नहीं कहूंगा। शाहुल्लाह मुहद्दिद दहलवी रहमहुल्लाह ने खलीफा राशिद और काजी अबू यूसुफ का जो वाकया सिंगी लगवाने के हवाले से नकल किया है, अल्लामा इब्न तैमिया ने इसका जिक्र करते हुए फरमाया कि जब काजी अबू यूसुफ से कहा गया कि आपने खलीफा राशिद के पीछे नमाज कैसे पढ़ ली जबकि इसने सिंगी लगवाई हुई थी, और सिंगी लगवाने से अहनाफ के पास कपिंग करने से क्या होता है, वजू टूट जाता है, तो उन्होंने फरमाया, किसने? काजी अबू यूसुफ। फरमाया सुभान अल्लाह, अमीरुल मोमिनीन के पीछे नमाज ना पढ़ी जाए, इस नौयत के मसाइल की बिना पर अइमा के पीछे नमाज ना पढ़ना अहले बिदत रावजियों और मोतजिलियों का शियार है। यानी फुरूही मसाइल की वजह से, गौर से समझे मेरी बात, फुरूही मसाइल की वजह से इख्तलाफ करते करते एक दूसरे के पीछे नमाज ना पढ़ना ये अहले सुन्नत का मनहज नहीं है, ये किसका मनहज है? अहले बिदत रावजी और मोतजिलियों का मनहज है। यही बात शेख उल इस्लाम तैमिया ने मजमुअल फतावा में बयान की। अच्छा, इसी तरह इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमहुल्ला से पूछा गया कि एक शख्स कुरान का हाफिज है मगर रफेदेन नहीं करता, और दूसरा वो है जो रफेदेन करता है मगर कुरान का हाफिज नहीं, किसको इमाम बनाया जाए? तो इमाम साहब ने जवाब दिया, जो कुरान का हाफिज है वो इमामत कराए, उसे चाहिए कि वो रफेदेन करे क्योंकि ये सुन्नत है। यानी क्या कहा कि अफजल वही है कौन जो हाफिज है, और उसे ये भी ताकीद करेंगे कि वो रफेदेन करे क्योंकि ये सुन्नत है।
ये मसाइल अहमद के अंदर जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 236। इस नौयत की मुतअद्दिद मिसालों से ये वाजे होता है कि खैरुल कुरून में ऐसी फिक्ही मसाइल में इख्तलाफ के बावजूद सलफ एक दूसरे का एहतराम करते और एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ते थे, इनमें कोई इफ्तराह व इंतशार ना था। यानी या आम बात थी फरूई मसाइल में इख्तलाफ होना। शेख उल इस्लाम अल्लामा तैमिया रहमतुल्लाह अलैह सलफ में इख्तलाफ करते हुए नकल करते हैं मजमुल फतावा में कि इन मसाइल में इख्तलाफ के बावजूद एक दूसरे के पीछे नमाज जायज है, जैसा कि सहाबा इकराम, ताबे निजाम और उनके बाद अइमा अरबा एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ते थे। इनमें से किसी ने नहीं कहा कि एक दूसरे के पीछे नमाज ना पढ़ी जाए। जो इसका इनकार करता है वो बिदाती, गुमराह और किताब सुन्नत और सलफ उम्मत और इनके अइमा के इजमा के मुखालिफ है। ठीक है। और इसी तरह एक और मकाम पर शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया रकम तराज़े सलफ के माबेन इल्मी और अमली इख्तलाफ होता था, मगर इसके बावजूद वो बहम शीर व शकर और अखुवत दीनी पर कायम रहते थे। अलबत्ता अगर कोई कुरान मजीद की वाज़े नस और सुन्नत मारूफा या इजमाए सलफ की मुखालिफत करे तो उसे इसमें माजूर नहीं समझना चाहिए, इसके साथ अहले बिदात का मामला करना चाहिए। क्या माना के फुरूही मसाइल में जहां पर नुसूस को समझने में तफहीम या तखरीज या मसाइल इस्तेमाल करने में इख्तलाफ है तो वो तो बर्दाश्त के काबिल है, लेकिन अगर कोई वाज़े तौर पर कुरान मजीद की आयतों का या सुन्नत मुतवातिरा का या वो सुन्नत जो साबित शुदा है उसका वाज़े तौर पर इनकार करता है तो उसके साथ नरमी नहीं बरती जाएगी, उसके साथ वही मामला किया जाएगा जो अहले बिदात के साथ किया जाता है। ठीक है। अब इसके बरक्स तकलीद व जुमूद के दौर में जो कुछ कहा गया और इश्तिहादी मसाइल की बुनियाद पर एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ने के जो फतवे दागे गए, हत्ता के ऐन बल्दा अमीन में चार अलहदा अलहदा जमातें होने लगी। मसला यानी इशारा किस तरफ है कि खुद हरम में यानी मक्कतुल मुकर्रमा में चार मुसल्ले बनाए गए, यानी हनफियों का, मालिकियों का, शवाफे का, हनाबिला का। इख्तदा खल्फ अल मुखालिफ का मसला फुकहाए मुताखरीन किताबों में उमूमन पाया जाता है। यानी क्या मसला कि हनफी की नमाज शाफी के पीछे, शाफी की नमाज मालिकी के पीछे, और अल्लामा कश्मीरी, यहाँ पर अल्लामा कश्मीरी से मुराद शेख उल हिंद मौलाना मोहम्मद हसन देवबंदी के शागिर्द अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, उनकी तरफ इशारा है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी ने इब्न हम्माम, ये इब्न हम्माम जो है हनफ के बहुत बड़े इमाम है, जिन्होंने फतुल कदीर, जानते होंगे आप इब्न हम्माम, इब्न हम्माम जो इब्न हजर के बाद के हैं, बहुत जहीन आदमी थे इब्न हम्माम। इब्न हम्माम के हवाले से लिखा है कि बल उर्फ शदी, ये तिरमिजी के जो तकारीर किए हैं अल्लामा अनवर शाह के शागिर्द ने इसको जमा किया, उर्फ शदी शरा सुनन तिरमिजी, बल्कि मुताखरीन की इस तंग नजरी की बुनियाद पर बहम जंग जिदाल तक की नौबत आई रही रही आती रही जिसकी तफसील तारीख के औराक में मौजूद है, और असबाब इख्तलाफ अल फुका हकीकी मौसमी अवाम ने हमने इसका जिक्र भी किया है, मगर इस सूरत हाल खतान महमूद नहीं। हर दौर में दर्दमंद दिल रखने वाले उलमा ने सलफ के तरीकों को पसंद फरमा और फुरूही फिकही मसाइल के बाहम इंतशार व इख्तराफ इफ्तराह का बाइस बनने से रोका। यहाँ थोड़ी बात मुश्किल है, मैं समझाता हूँ, गौर से समझे। शेख ये कह रहे हैं कि बात तो असल यही है कि फरूही मसाइल में इख्तलाफ चलता आ रहा है, लेकिन किसी ने फरूही मसाइल की वजह से एक दूसरे के पीछे नमाज ना पढ़ना, ताल्लुकात को तर्क करना, निकाह ना करना या फिर बहुत सारी चीजें, ये ऐसी बात सलफ के अंदर नहीं थी। लेकिन इसके बावजूद जैसा ही तकलीद शख्सी और जुमूद, जुमूद का क्या माना है, यानी जामिद हो जाना, मसाइल मनसूसा में भी तकलीद करना। मसाइल मनसूसा से मुराद अगर एक मसला है और जिस मसले में कुरान और हदीस का हुक्म वाज़ह है, उसके बावजूद अपने इमाम की बात मानना दलाइल वाज़ह होने के बाद, इसे कहते हैं जुमूद। और ये शरीयत के अंदर काबिल तारीफ अमल नहीं है, ये काबिल मजम्मत अमल है। तो शेख कह रहे हैं कि तकलीद शख्सी आने के बाद ये इतना बढ़ गया कि लोग फुरूही मसाइल की वजह से भी आपस में एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ने लगे, और इसका नतीजा ये निकला कि हरम के अंदर चार मसल्ले बनाए गए, हनफी ना शाफी के पीछे नमाज पढ़ता है, ना हम्बली के पीछे, ना मालिकी के पीछे। क्या ऐसा सलफ के अंदर था? नहीं था, अभी हमने बहस पढ़ी। तो ये किस वजह से ये इंतशार पैदा हुआ? तकलीद की वजह से, और खासकर वो तकलीद जो जुमूद इख्तियार कर गई। आप बात समझ रहे हैं? वो तकलीद जो जुमूद इख्तियार कर गई, उसका नतीजा ये निकला
किताब यानी किताबों के अंदर फिकी जो फिका की किताबें हैं उसके अंदर ये भी एक बहस आई कि क्या हनफी की नमाज शाफी के पीछे होगी, क्या शाफी की मालकी के पीछे या मालकी हम्बली के पीछे। पहले ये नहीं था लेकिन बाद में ये क्या हुआ, बढ़ गया। किसकी वजह से, किस वजह से ये बढ़ गया, ये बढ़ गया जुमूद की वजह से। फिर अल्लामा कश्मीरी ने वाफियतुल अयान के हवाले से, ये वाफियतुल अयान इब्ने खलीकान की किताब में फरमाया कि मशहूर हनफी अल्लामा मोहम्मद इब्ने अली अद्दामगानी अबू इसहाक शेराज़ी की मस्जिद के पास से गुजर रहे थे कि मगरिब की नमाज का वक्त हो गया तो मस्जिद में तशरीफ ले गए। इमाम शेराज़ी रहमहुल्लाह ने देखा तो उन्होंने मौज़िन को हुक्म दिया कि अजान तरजीह के साथ ना दें, और फिर लोगों ने देखा कि उन्होंने अल्लामा दामाग़ानी को नमाज पढ़ाने के लिए आगे कर दिया, शाफी आलिम ने। आप ये जानकर हैरान होंगे कि अल्लामा दामाग़ानी ने इमाम शाफी के मसलक के मुताबिक नमाज पढ़ी, यानी रफ़े दीन किया, आमीन का। बहरहाल फिर शेख कह रहे हैं कि ये वाकया तो नकल किया अल्लामा नौरिशाह कश्मीरी ने, मगर तत्तबो के बावजूद वाकियतुल अयान में ये वाकया नजर नहीं आया। मौलाना बिन नूरी रहमहुल्लाह ने लिखा है, मौलाना बिन नूरी ये अल्लामा नौरिशाह के शागिर्द हैं जिन्होंने तिरमिजी की शरह लिखी मारिफुस सुनन। बहरहाल ये मारिफुस सुनन जब उन्होंने लिखी